जिंजर कैंडी। इसका टेस्ट बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और उनकी सर्दी खांसी की जो प्रॉब्लम होती है सर्दियों में वो भी इससे दूर रहती है। तो चलिए बताती हूँ मैंने इसे किस तरीके से बनाया है। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। तो आइए चलिए इसे बनाते हैं। जिंजर बॉल्स बनाने के लिए सबसे पहले अदरक को लेंगे। 200 ग्राम अदरक मैंने ली है। इसको अच्छे से 2-3 पानी से वॉश करने के बाद इसका छिलका उतार लेंगे। इस तरीके से हम इसका छिलके को उतार लेंगे। अदरक सारी छिल गई है। अब इसका हम एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इस तरीके से एक बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना लें अदरक का। हम एक हैवी बॉटम की कढ़ाई लेंगे और उसमें 1 कटोरी गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ को हमें पिघलाना है इस तरीके से। इसके अंदर 1 चम्मच देसी घी डालेंगे। इससे जो गुड़ है वो तले में चिपकेगा नहीं। अब हमें इसे मेल्ट करना है। ये देखिए गुड़ पूरा मेल्ट हो गया है। अब इसके अंदर जो हमने अदरक का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और इसको ऐसे मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर थोड़े से मसाले में डालूंगी। 1 चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इनको मिला के इसको इस तरीके से हिलाते रहेंगे। अब इस पेस्ट को हमें गाढ़ा होने तक पकाना है। गैस को हम थोड़ा सा मीडियम पे कर देंगे और इसको लगातार हिलाते हुए पकाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर लीजिए। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है छोटे बच्चों की सर्दी जुकाम सबके लिए। अगर आप एक बॉल को इसको सुबह और एक शाम को बच्चों को खिलाएंगे तो बच्चों की सर्दी खांसी इन चीज़ों में फ़ायदा होता है और उनकी इम्यूनिटी भी इससे वीक नहीं होती, इम्यूनिटी बढ़ती है। पकना स्टार्ट हो गया। देखिए इसी तरीके से हमें इसको चलाते रहना है। बच्चों को इसका टेस्ट पसंद आता है क्योंकि हमने इसके अंदर जो थोड़े से मसाले ऐड किए हैं, चाट मसाला, काली मिर्च, काला नमक, तो इसका टेस्ट ये बढ़ जाता है। ये देखिए पेस्ट ऑलमोस्ट पक गया है और इसकी क्वांटिटी भी आधी हो गई है। बस इसको हमें थोड़ी देर और इस तरीके से पकाना है। ये देखिए ये पूरा बन गया है। इसकी जो क्वांटिटी है वो बिल्कुल आधी रह गई है। अब हम इस स्टेज पे अपनी गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी खा सकते हैं स्पून से, बट हम बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा इसको इंटरेस्टिंग बनाएंगे। ये पेस्ट पूरा ठंडा हो गया है। अब इसकी हम बॉल बना लेंगे, छोटी छोटी गोलियाँ। उसके लिए हाथ पे थोड़ा सा देसी घी लगा लेंगे और इस तरीके से उठाकर इसकी छोटी छोटी बॉल्स, जितनी आप छोटी या बड़ी रखना चाहते हैं उस तरीके से, इस तरीके से छोटी छोटी बॉल्स हम बना लेंगे। ये देखिए सारी अदरक की बॉल्स रेडी हैं। अब इसको हम कोट करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में पिसी चीनी रखी है, उसके अंदर सारी इस बॉल्स को हम डालेंगे। ये बाउल में डाल के इस तरीके से हम इसके ऊपर जो हमारी शुगर है उसको कोट कर लेंगे। ये देखिए आपकी जिंजर कैंडी या जिंजर बॉल्स बिल्कुल रेडी है। आप इसको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके बच्चों को डेली एक सुबह एक शाम खिलाइए। उनको खाने में बिल्कुल ये टॉफ़ी की तरह लगेगा या कैंडी की तरह, और उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। इससे उनकी सर्दी खांसी जो उनको जुकाम है उन सारी प्रॉब्लम्स दूर होंगी और उनकी इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होगी। तो आप इसको बनाइए, खिलाइए बच्चों को और मुझे बताइए कि आपकी ये कैसी बनी है।
वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।